अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे हिल्टन कंपनी की बेहतरीन एंटीबायोटिक के तौर पे ट्राइबरसन ओरल सस्पेंशन। ट्राइबरसन जो कि मुख्तलिफ अमराज जैसे कि जानवर का सुसरवी का शिकार होना, बुखार, गले का मसला, नज़ला, ज़ुकाम, सांस लेने में दिक्कत, ओवरऑल तमाम बीमारियों के लिए एक बेहतरीन एंटीबायोटिक के तौर पे इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल 1 सीसी 4 लीटर 3 से 5 दिन करें।